तो दोस्तों आप देख सकते हो जैसे ये बोट की जो बात है 6000 रुपीज़ की है, लेकिन अभी ऑफर चल रहा है, आपको जो है 1000 रुपीज़ ही पे करने हैं। तो अगर आप ऐसी डील लेना चाहते हो अमेजोन फ्लिपकार्ट की, तो आपको नीचे कमेंट बॉक्स में हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। वहाँ पर मैं जो है नई नई डील आती हैं जो भी फ्लिपकार्ट अमेजोन पर, तो मैं वो डालता रहता हूँ। जैसे भी आप देख सकते हो यहाँ पे 90 रुपीज़ में, 79 रुपीज़ में, 9 रुपीज़ में फ्लिपकार्ट पर शॉपिंग हो रही है। जैसे अभी आप देख सकते हो जो 19,000 की एलईडी है आपको सिर्फ 6000 रुपीज़ में मिल रही है। ऐसे करके आप बहुत सारी चीज़ें जो ऑर्डर कर सकते हो डिस्काउंट में। तो जाओ हमारे कमेंट बॉक्स में, वहाँ से जाके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो।